अस्सलामुअलैकुम। ये किटन अनकॉन्शियस स्टेट में प्रेजेंट हुआ है। वाइटल्स में टेम्परेचर LO है। टेकिपनिया और टेकिकार्डिया हिस्ट्री अवेलेबल नहीं है। ओनर ने जस्ट इसको रेस्क्यू किया स्ट्रीट से। एमरजेंसी ट्रीटमेंट दे रहे हैं और कॉन्शियस स्टेट में लाने की कोशिश कर रहे हैं। ये किटन हमारे पास मॉर्निंग में प्रेजेंट हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह इसने काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्ड किया ट्रीटमेंट को और वाइटल्स अभी नॉर्मल रेंज में हैं और एक्टिव हैं। ये सुबह जो किटन हमारे पास प्रेजेंट हुआ था एमरजेंसी कंडीशन में, अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली ही इज़ टेकिंग हिज फूड एंड ही इज़ एक्टिव माशाल्लाह।